moksha. A true guru, dhyan se sune beta, a true guru is one such other soul. Sahi maane mein guru wo hota hai jo ek dusri atma itni shuddh, pure, pavan, paap, another soul who is so pure, cleansed, healed, that consciousness level is so high and purified, so powerful, that it has the power to bless other souls. In the journey of our life, eyes open, please. In the journey of our life, we get three sets of gurus. The first set of gurus are our black shirt. Please be with me. Yeah? Everybody answered, you didn't answer. Stand up, please. Am I right or wrong? When I asked who is the first set of gurus, everybody said parents, you didn't say anything. Am I right or wrong? Can you be loud, please? Right. What's your name? Rupesh. Rupesh, pita, kaise pata chala mujhe ki tumne nahi bola? How did I get to know there are more than 250 students sitting over there? मुझे कैसे पता चला कि इतनों में आपने वो शब्द नहीं बोला? प्लीज बी विथ मी, आई वॉन्ट योर फुल अटेंशन हियर. मैं अभी आपसे बात कर रहा हूं. मैंने पहले ही कहा अगर यहां कुछ हो मैं उसको भी पकड़ लूंगा. दिस इज नोन एज इंट्यूशन, इनर इंटेलिजेंस. और अगर ये मुझ में है बेटा तो तुम में भी है. प्रॉब्लम ये है कि बहुत लेयर्स हैं, इसलिए तुम वो रोशनी को देख नहीं पा रहे. एंड आई हैव कम टू हेल्प यू रिमूव द लेयर्स. यस और नो? प्लीज बी विद मी, सिट डाउन. द फर्स्ट सेट ऑफ गुरुज, कैन एवरीबॉडी हियर मी? द फर्स्ट सेट ऑफ गुरुज आर आवर पेरेंट्स. Better come here. You. Yeah. Yeah, you also come. Come on stage. No, no, not you. The Shia half time. Sit here. Maa baap hai? Father, nahi. Passed away recently. Both are there. किससे बात कर रहा हूं यहां पे? Am I talking to them only? No, sir. All of us. All of us. All of you. Yes or no? Yes, sir. Good. So, बेटा, जब मामा थे, your father passed away recently, no? But पूरी उम्र, whole life, your parents, जो कुछ भी वो जानते थे जीवन के बारे में, व्हाटएवर नॉलेज, विजडम, अंडरस्टैंडिंग, जो कुछ भी उनके पास था वो उन्होंने आप
आपको पढ़ना Yes or no? Yes. So they share all the knowledge, wisdom, understanding, whatever they had, they gave it to you, and that created layers and layers and layers. Now close up, please. That's it. Layers and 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 more layers. And that today has become your biological consciousness. Yes or no? Yes. Participate. Yes or no? Yes. Good. Vedam, what makes you think? आपको क्या लगता है कि आपके मामा जो कुछ भी उन्होंने आपको नॉलेज विजडम अंडरस्टैंडिंग जीवन के बारे में दिया जिससे आज आपका कॉन्शियसनेस बन गया है आपको क्या लगता है दैट इट इज ऑल 100% राइट Is it 100% right? No, no. Why? Because it can be right. It can be wrong. It can be positive, negative. It can be good. It can be bad. It can be pure. It can be impure. Can we blame our parents for it? No, sir. Can we? No, we can't. Why? It is their duty to teach you and it is your responsibility to fulfill them. It depends on how we fulfill them. It depends on how you fulfill them. Okay. So if I go back to the same question, then I ask you, is there any guarantee that whatever your parents have given you in your consciousness, is it 100% right? No. Can you blame them? No. No. Why? Because they shared whatever they knew in the journey of their life unconditionally, with full of love, they gave it to the children. Yes or no? Yes, sir. Good. How many of you believe in God? Raise your hands. Gumke dekho kitne aap haath upar hai. Almost all good. How many of you don't believe in God? Raise your hands. जो भगवान पे नहीं मानते हाथ ऊपर करो कोई प्रॉब्लम नहीं बेटा तुम्हें पूरा हक है यू डोंट बिलीव इन गॉड यू डोंट बिलीव दैट इज योर बिलीफ सिस्टम यस और नो यस और नो गुड नाउ डू यू बिलीव इन गॉड डू यू बिलीव इन गॉड गुड हैव यू सीन गॉड हैव यू सीन गॉड हाउ मेनी ऑफ यू बिलीव इन गॉड How many of you have seen God? How many of you believe in God? Okay. Wait. Give me that pen from there. Yeah, sit. I am saying, I have a pen in my right hand. How many of you believe me? Hey, put your hand up properly, man. How many of you believe in God? What does the mind want? Mind wants logic. Yes or no? Yes. जो दिखता है, वो बिकता है. Yes or no? Yes. Can you see God? Don't say, I see God in my pen. That we all see. Yes or no? Yes, sir. Who is your first set of gods? First set of gods? Yes. Why only mother? Why not father? Both, sir. Yes. Parents. First set of gods. Correct? Abhi apna right hand lena. And place it on your hand, heart. Now ask yourself this question. Sit properly, everybody. आप से कितने लोग आज तक
or no? Yes. Now, ask yourself. How many of you, आज तक, अभी भी, या पास में भी, how many of you have not given the due respect to your parents? Honesty, first chapter in the book of wisdom, हाथ ऊपर करेंगे अगर answer yes है तो और झूठ तो बिल्कुल मत बोलना मेरे लिए तो आप कुछ कर ही नहीं रहे मैं फिर से क्वेश्चन पूछ रहा हूं आज तक आप में से कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अपने मां बाप को इज्जत से नहीं देखा इज्जत से नहीं बात की इज्जत से नहीं पेश आए कभी कभी तो उनको मुंह पे जाके बोला है आई पापा गब्बस ना तुला काय मारती है तुला काय मारती है तुला मारती है यू नो How many of you have not treated your parents well till now in your life? Honesty! Jhoot ka, ye hota na honesty. Ab aa raha hai upar acche se. Aur aap unko kya bol rahe hain pehle? Bhagwan, pehle guru. Aur unki taraf bhi tumhara bartav sahi nahi hai. क्या लगता है अलवा तुम घर में मां बाप को ही नहीं ट्रीट करोगे इज्जत और प्यार से और तुमको लगता है कि बाहर लोग आपको प्यार और इज्जत देंगे अभी मैं पूछते जा कि एक बार हाथ ऊपर तो हाथ ऊपर मुझे राइट हैंड ऑन योर हार्ट आप में से कितने लोग आज तक मां बाप को इज्जत से कभी ना कभी पेश नहीं आए हो गुस्सा किया है चिल्ला है कभी कभी हाथ भी उठाया है आई डोंट थिंक नहीं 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 मैं प्रूव करूंगा मैं प्रूव करूंगा अभी आज ही प्रूव करूंगा थैंक यू वेरी मच हां मोस्ट प्रॉब्ली आज ही प्रूव हो जाएगा हाथ ऊपर करो Those who have not treated your parents well till date with respect. हाथ ऊपर अब मैं जो क्वेश्चन एक बार हाथ ऊपर आ गया आ गया नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन आप में से कितने बच्चे कैन बी वेरी ऑनेस्ट एंड से या आप मां बाप से बहुत झूठ बोल रहे थे हाथ ऊपर करो प्लीज प्रॉपर हाँ प्रॉपर मां बाप के बटुओं से आपने पैसे चुराए हैं एक बार हाथ ऊपर गया तो ऊपर ही रहेगा हाँ आप कॉपी अगर झूठ बोल रहे हो अपने को झूठ बोल रहे मैं फिर से पूछता हूं मां बाप के बटुओं से वॉलेट से बिना बोले महात्मा गांधी ने भी किया था यार हम यहां फिर महात्मा गांधी हैड टेकन आउट मनी फ्रॉम हिज फादर्स वॉलेट हम यहां फिर नो दैट हाँ मेरे कहने का मतलब क्या है कि हम सब गलतियां करते हैं कोई झूठ का धुरा हुआ नहीं है आई अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम सेइंग लेकिन एक्सेप्ट करो गलती किया है तो पुट योर हैंड अप हाँ आप भी हाथ ऊपर आए और प्रॉपर्ली अब देखो कितने हाथ ऊपर है 80% इधर आपको हाथ है 80% आ जाओ पीछे यहां सब कितनी सच्चे हाथ है One, two, three. खड़ा करो वो जो अभी जिसने मन में पता क्या किया मैं बोलता हूं दिस इज वॉट ही डिड मैंने बोला वन टू थ्री उसने क्या किया मन में नाउ द वर्कशॉप विल नॉट स्टार्ट अंटिल दैट पर्सन स्टैंड्स अप भाई उसको डरा मत रहे आई वॉन्ट हिम टू हैव करेज मैं बोलता हूं क्यों अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग अब उसने गलती किया यस और नो तो हिम्मत होनी चाहिए एक्सेप्ट करने को यस और नो अब किया किसने सॉरी हाँ
अब किया किसने? चलो करीब हिम्मत, जल्दी, नहीं तो मैं आपको कुछ बुलाऊंगा। जल्दी किसने? अच्छा पानी से बोला, आवाज आई कि नहीं? पीछे से ताली मारा किसने? यस और नो? किसने किया? खड़े हो जाओ, नहीं तो मैं नाम बोलूंगा अभी और सब हंसेंगे। बोलू 1 2 3 पट्टू। जल्दी किसने किया? कमान ही खाली यार, हिम्मत कर रहे हम। अगर आप सुनिए सच्चा, अगर आप अंदर से डर नहीं निकालोगे, लिसन टू मी, आप लेयर नहीं निकाल पाओगे। आई अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम सेइंग? आई अंडरस्टैंडिंग? अरे गलती किया, ताली मारा, कोई बात नहीं सर, मैंने किया, आई एम सॉरी। हिम्मत, कमान 1 2 3 हू इज गोइंग टू डू इट? चलो सब लोग साथ में 1 2 3 बट सेंटा। अच्छा ये जो पिलर के पीछे बैठे हैं ना, जरा पिलर के सामने आए। आई नीड टू सी योर फेस। अभी सटी निकालना क्या हुआ? पिलर के